أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شروع کرتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو سب پر مہربان بہت زیادہ مہربان ہے. تمام تعریفیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. وہ بہت زیادہ مہربان ہے, سب سے زیادہ مہربان ہے. مالک یوم الدین, جو روز جزا کا مالک ہے. بے شک اے اللہ, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد طلب کرتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, اے پروردگار, ہمیں سیدھے راستے کی طرف ہدایت کر دیجئے, ایسے لوگوں کے راستے کی طرف جن پر تو نے انعام کیا ہے, نہ کہ ایسے لوگوں کے راستے کی طرف جن پر غضب نازل ہوا ہے, اور نہ ہی ایسے لوگوں کے راستے کی طرف جو راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں. آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے جس کو شروع کرنے سے پہلے تعوذ اور تسمیہ دو چیزیں ہیں. تعوذ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ دونوں چیزیں ملا کر پڑھی جاتی ہے. یہ جو تعوذ ہے اعوذ باللہ, یہ قرآن کریم کی کوئی مخصوص آیت نہیں ہے. قرآن کریم کی تلاوت سے پہلے جو اس کو پڑھا جاتا ہے, یہ قرآن کریم میں ایک سورت ہے جس کا نام ہے سورہ نحل, جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ, جب تم قرآن کریم کی تلاوت کرو تو اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگو شیطان مردود سے. اس آیت مبارکہ کی وجہ سے ہم قرآن کریم کے شروع میں تعوذ پڑھتے ہیں, یہ ہمیشہ اپنے ذہن میں رہنا چاہیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور بھی ہے قرآن کریم میں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, جس وقت شیطان تمہیں کچو کا لگائے, جس وقت شیطان تمہیں کچو کا لگائے, تمہارے دلوں میں وسوسہ ڈالے, تمہارے قدموں کو ڈگمگانے کی کوشش کرے, انسان کو احساس ہو جاتا ہے, ایسے وقت اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگ لو. اسی طرح جس وقت آپ کو خوف ہو کہ آپ گناہ کی طرف قدم بڑھا رہے ہیں, آپ کی نظر کسی ایسی چیز کی طرف بڑھ رہی ہے جس کا دیکھنا آپ کے لیے حلال نہیں ہے, اسی طرح آپ کے قدم کسی ایسے مقام کی طرف بڑھ رہے ہیں جہاں پر جانا آپ کے لیے منع کیا گیا ہے, آپ کے ہاتھ کسی ایسی چیز کو اٹھانے کی طرف بڑھ رہے ہیں جو آپ کے لیے حلال اور جائز نہیں ہے, یہ شیطان کی جانب سے ہے. یہاں پر آپ کے لیے ضروری ہے فاستعذ باللہ, اللہ تعالیٰ کی پناہ کو طلب کرو, اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگو, شیطان مردود سے بچنے کی اللہ تعالیٰ سے دعا کرو. یہ دو چیزیں ہیں. ان کے علاوہ اگر آپ کھانا کھانے سے پہلے اعوذ باللہ پڑھ رہے ہیں تو حرام کام آپ نے یقینی طور پر کیا نہیں, لیکن اس کا موقع نہیں ہے. اذان دینے سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ پڑھا, نیک کام یقینی طور پر ہے لیکن اس کا محل اور اس کی جگہ نہیں ہے. تو سمجھنا یہ ہے کہ شریعت نے ہمارے لیے جتنی بھی چیزیں حلال کر رکھی ہے تو ان کی ایک جگہ ہے, وہ ایک پوائنٹ ہوا کرتا ہے, اسی وقت ہمیں اس چیز کو استعمال کرنا ہے, ورنہ ہم کوئی بھی چیز کبھی بھی اٹھا کر شروع کر دے تو یہ بدعت بن جاتی ہے. بسم اللہ پڑھنا اچھی بات ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا یقینی طور پر اچھی بات ہے, لیکن آپ درود شریف
ऐसे मौके पर पढ़ रहे हैं और इल्तिजाम के साथ लाजिम करते हुए कि नहीं, यहाँ पर जब हम जाएंगे तो दुरूद शरीफ पढ़ना हमारे लिए ज़रूरी हो गया। मान लीजिए आप अजान दे रहे हो, अजान देने के पहले आपने दुरूद शरीफ पढ़ा, गुनाह का काम किया कि सवाब का? यकीनन आपने सवाब का काम किया है, लेकिन इल्तिजाम के साथ मेरी पांचों औकात की अजान दुरूद शरीफ से शुरू होगी, ये इल्तिजाम करना शरीयत में पसंदीदा अमल नहीं है। ये तो बात हुई तावुज़ के सिलसिले में। तो तावुज़ हमें दो मौकों पर वजूबी एतबार से या इस्तेहबाबी तौर पर कहना है। नंबर एक, याद रहेगा जिस वक्त हम कुरान करीम की तिलावत करेंगे, और ये भी याद रखें कि कुरान करीम की आयत अऊज़ु बिल्लाह नहीं है, हम अऊज़ु बिल्लाह पढ़ रहे हैं कुरान करीम की एक आयत सूरतुन नहल के इशारे की वजह से। अल्लाह ने कहा है कि कुरान करीम की तिलावत करने से पहले तुम अऊज़ु बिल्लाह पढ़ लिया करो, इसकी भी हिकमत है। हिकमत बसा औकात ये हो सकता है कि हम कुरान करीम की तिलावत पढ़ने के लिए हमने खोला है, लेकिन माइंड के अंदर हमारे फौरन ये आ गया कि अब मैं आलिम बन जाऊँगा, अब तो मैं बहुत बड़ा दीनदार बन जाऊंगा, अब चूंकि मेरे सामने कुरान करीम के असरार और रुमूज खुलेंगे, इसके अंदर के जो हीरे जवाहरात है वो निकल कर मेरे सीने में महफूज हो जाएंगे, अना रब्बुकुमुल आला, मैं बहुत बड़ा बन जाऊंगा, फिरौन ने भी कहा था। तो इस तरह के खतरनाक ख्यालात जहन में न आने पाए। लोग नेकी के रास्ते से भी बहकते हैं, जरूरी नहीं कि आप शराब खानों में जाकर ही बहको, नेकी के रास्ते आप बहक सकते हैं। इसलिए हमें अल्लाह ताला से पनाह मांगनी चाहिए हर मौके पर, हर जगह पर, या जहाँ पर भी हमारे दिल के अंदर एक डाउट और शक पैदा होता है कि शैतान हमें उचक सकता है, शैतान हमारा एक खुला हुआ दुश्मन है, कहीं पर भी हम पर वार कर सकता है। जब भी आपको खतरे की घंटी बज रही तो फौरन आप औज़ु बिल्लाह पढ़ लें। और ख़ास तौर पर आजकल के जो हालात चल रहे हैं, हर नौजवान डिप्रेशन का शिकार नज़र आता है, उसके लिए तो ज़रूरी है वो तावुज़ की तस्बीह पढ़े, ठीक है, ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम, ये भी तावुज़ के अल्फाज है। तावुज़ में होता क्या है, इसका माना होता है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ शैतान मरदूद से, यानी अल्लाह आप मुझे अपनी आगोश में छुपा लीजिए, ये शैतान जो मेरा खुला हुआ दुश्मन है मुझे किसी भी वक्त अपने कब्जे में कर सकता है। इसी का तर्जमा होता है वो कलिमात ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम, कोई ज़ात बड़ी नहीं है सिवाय अल्लाह ताला की। इन अल्फाज के ज़रिए भी आप अल्लाह ताला के आगोश में जा सकते हैं, अल्लाह ताला की पनाह में कदम को रख सकते हैं। तो अऊज़ु बिल्लाह पढ़ना यह हमारे लिए ज़रूरत भी है और ज़रूरी भी है। अगर ज़रूरी है तो दो मौक़े हैं, और अगर ज़रूरत है तो हमारी पूरी ज़िंदगी खाली है। हम तो पढ़ते हैं अऊज़ु बिल्लाह, बहुत सारे मौक़े हम ऐसे देखते हैं कि शैतान उचकने की कोशिश करता है। कुरान करीम हम पढ़ रहे हैं लेकिन ख्याल गलत पैदा हो सकता है, हम बहकावे के अंदर जा सकते हैं। फौरन पढ़ लीजिए अऊज़ु बिल्लाह, कोई डरने की बात नहीं है, यहाँ पर हमें मना नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो मेहरबान है बहुत मेहरबान है, याद रखेंगे जो मेहरबान है बहुत मेहरबान है। अब यहाँ पर इस छोटे से टुकड़े में अल्लाह ताला ने अपने तीन नामों को जमा किया है, जिसमें से एक उसका असली नाम है और दो उसके सिफाती नाम है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला ने अपने सिफाती नामों को क्यों जमा किया है, देखिए अल्लाह ताला रहमान भी है और रहीम भी है। हर बंदा कहता है, एक बयान शुरू हो रहा है, बयान के दौरान भी लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला रहमान भी है और रहीम भी है, ये हमारी सादी जबान होगी, लेकिन इसको समझना होगा हमको उन अल्फाज के तह में जाकर। जब हम तर्जुमा देखते हैं तो तर्जुमा आपने गौर किया होगा कि रहमान का हमने तर्जुमा किया था मेहरबान है, और रहीम का तर्जुमा किया था बहुत मेहरबान है। जो रहमान हुआ करता है इसकी मेहरबानी उमूमियत पर होती है, मतलब यहाँ पर जितने लोग बैठे हैं वो सब के ऊपर रहमानियत है, मतलब ये है कि इस मजमे के अंदर जितने भी लोग जिस किस्म की ज़रूरत लेकर आए हैं सबको भर भर कर मिला हुआ है, कोई महरूम नहीं है, जो नेक है उसको भी मिला, जो बद है उसको भी मिला, जो छोटा है उसको भी मिला, जो बड़ा है उसको भी मिला, हमने किसी को शॉर्टिंग इसमें नहीं की। ये पूरी कायनात है जिसके अंदर जमादात है, जिसके अंदर नबातात है, जिसके अंदर हैवानात है, और जिसमें इंसान है, और इंसानों के अंदर अजीब अजीब क्वालिटीज़ मौजूद है,
इंडिया के है, इंडिया के बाहर वाले लोग है, और इसके अंदर उलमा भी है, इसके अंदर सुलहा है, इसके अंदर जुहाला है, इसके अंदर छोटे हैं, इसके अंदर बड़े हैं, इसके अंदर नेक है, इसमें बुरे हैं, हर किस्म के लोग मौजूद हैं। लेकिन खाने की सबको ज़रूरत है, बिल्कुल। पानी की सबको ज़रूरत है, बिल्कुल। सांस लेने की सबको ज़रूरत है, बिल्कुल। तो अल्लाह ताला ने अपनी सिफत रहमान खोल दिया है, सबको सब चीज़ें भर भर कर दे दी है। इसमें किसी को शॉर्ट लिस्ट में डाला गया नहीं है। हर इंसान को, हर जानदार को, हर जमादात नंबर, जितनी भी चीज़ें हो सकती हैं, सबको उनके हिसाब से मिल रहा है। यह सिफत रहमान, इसके माना होता है मेहरबान है। बस अल्लाह ताला की मेहरबानी है, किसी से भी कहेंगे अल्लाह की मेहरबानी है, बिल्कुल अल्लाह की मेहरबानी है। वरना अगर अल्लाह ताला यहाँ पर शॉर्टिंग करने पर आ जाए तो हम एक घूंट पानी भी नहीं पी सकते थे। शॉर्टिंग कब करेगा अल्लाह ताला? इस दुनिया में शॉर्टिंग होने वाली नहीं है, हर एक को मिलेगा। इसीलिए तो लोग बाज़ दफ़ा अपने अपने आप को बहुत ज़्यादा एहसास कमतरी में मुब्तला कर देते हैं, जब देखते हैं वो तो काफिर है, वो तो नमाजें भी नहीं पढ़ता है। अरे मैं तो 5 वक्त की नमाज पढ़ता हूँ, लेकिन वो बेहतरीन कार में घूम रहा है, रहने के लिए आलीशान मकान है। मैंने क्या अल्लाह ताला का बिगाड़ा? मैं तो बहुत मुत्तकी और परहेजगार हूँ। समझ लेना चाहिए कि यहाँ पर अल्लाह ताला की सिफत चलती है, सिफत रहमान। यहाँ पर हम किसी पर उंगली नहीं उठा सकते, किसी को नेक और बुरा नहीं कह सकते, किसी के बारे में क्या हो रहा है हम वहाँ पर जा नहीं सकते। यहाँ पर अल्लाह ताला की सिफत रहमान है। और आपको ये भी समझ लेना चाहिए कि अगर आज हमारे यहाँ पर कोई अब्दुर्रहमान है, अब्दुर्रहमान है ना, बच्चों का नाम रखते हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बच्चे आते थे, और जिनमें से अगर किसी का नाम गलत होता, जिसका माना ठीक नहीं होता, या फिर यूं ही फैशन के तौर पर जो लोग नेट वगैरह पर सर्च करके रख दिया करते हैं, आज गुज़िश्ता दौर में भी लोग ऐसे ही किया करते थे, तो जिनके नाम मानी के अतबार से गलत हुआ करते थे उनके नामों को बदल दिया करते थे, और फरमाते कि तुम अपने नाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अल्लाह के अस्मा पर, और जो सहाबा सहाबियात है उनके नामों पर अपने बच्चों के नाम रखो। और आज भी वही करना चाहिए, उसमें बड़ी बरकत होती है। वरना अजीब अजीब लोग नाम लाते हैं और बोलते हैं कि मौलाना ये 15 नाम है, ये 15 नाम के माना बताओ, पता नहीं वो कहाँ से लाते और हेडेक मौलाना को दे देते हैं। तो ये बिल्कुल गलत बात है, बिल्कुल सादे सिंपल सहाबियात के नाम रखो। आज भी अगर देखो किसी का नाम अब्बास है, उसका नाम लेने के अंदर मुँह में पानी आ जाता है, अब्बास भाई बहुत अच्छा लगता है, अब्बास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा का नाम है। फातिमा आप नाम लोगे और किसी बच्ची को बुलाओगे और उसके चेहरे को देखोगे तो अल्लाह ताला उसके चेहरे पर भी नूर डाल देते हैं। तो ये उनके नामों की ज़रा बरकत होती है। और वही नाम अगर किसी अलीशा रख दो आप, ये ज़रा अजीब नाम लगता है और बच्ची को देखकर लगता है यार पता नहीं अलीशा कैसी हो गई है। तो ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अच्छा, तुम अपने नाम अल्लाह ताला के नामों पर रखो। हमने अपने बच्चे का नाम रख दिया है अब्दुर्रहमान, अब हमारे बच्चे का नाम अब्दुर्रहमान है तो आपके लिए जायज़ नहीं कि रहमान इधर आओ। आपने किसी को रहमान पुकारा, गलत नहीं है, उसका नाम रखना भी अच्छा है, उसके वालिदैन मुबारकबादी के लायक है, उन्होंने अपने बच्चे का नाम अब्दुर्रहमान रखा। लेकिन आपकी गलती ये हो रही कि उसको अब्दुर्रहमान न कहते हुए सिर्फ रहमान पुकार रहे हो। डरो, किसी न किसी वक्त शैतान तुम्हें इसी नाम की वजह से उचक सकता है। रहमान का मतलब होता है वो ज़ात जिसकी जो मेहरबानी है ये आम है, आम मेहरबानी किसी की नहीं हो सकती। हम रहीम हो सकते हैं, आगे बात आने वाली उसकी। अल्लाह ताला का पहला नाम सिफात रहमान है, दूसरा सिफात नाम रहीम है। रहीम का मतलब होता है जिसकी मेहरबानी बहुत बड़ी हुई है। रहमान के माने सिर्फ मेहरबान, यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं है, लेकिन जहाँ पर रहीम आ जाएगा वहाँ पर शॉर्टिंग होती है। अच्छा, एक ये भी समझ लो कि जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है ये कुरान करीम की आयत भी है, जबकि औज़ु बिल्लाह कुरान करीम की आयत नहीं थी, बिस्मिल्लाह कुरान करीम की आयत है। अच्छा, कुरान करीम की जो आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है, ये आयत अल्लाह ताला ने सिर्फ एक सूरत में रखी है, पूरे कुरान करीम के अंदर नहीं। ये जो बिस्मिल्लाह हर सूरत के दरमियान जो लिखा गया है, ये दो सूरतों के दरमियान फसल करने के लिए, दोनों सूरतों को जुदा और अलग करने के लिए लिखा गया है। और यहाँ पर क्यों लिखा गया, इसके पहले तो कोई सूरत नहीं है। लेकिन याद रखो, जब भी कोई काम किया जाए बिस्मिल्लाह पढ़ा जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हदीस मुबारका है, जो भी काम अल्लाह ताला के नाम से शुरू नहीं किया जाता है वो दुम बुरीदा होता है।
तो जो भी काम बिस्मिल्लाह के बगैर शुरू किया जाता है वो अधूरा रह जाता है, वो जब बदनुमा नजर आता है, खूबसूरती और कशिश उसके अंदर होती नहीं है। तो यहाँ पर कुरान करीम शुरू किया जा रहा है तो उसके सामने बिस्मिल्लाह, उसके पहले बिस्मिल्लाह क्यों नहीं होगा भाई? ये तो सबसे खूबसूरत चीज़ है, खूबसूरत तोहफा है हमारे लिए। इसके लिए इसको अल्लाह तबारक ताला ने खुद बिस्मिल्लाह से शुरू किया है और हमें तालीम दी है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से कि जब भी तुम कोई काम करो तो उसके पहले क्या किया करो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के फ़ायदे क्या हुआ करते हैं? सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होता है कि हमारे काम में बरकत हो जाती है। अब यही देखिए, कुरान करीम इतनी अजीम और ज़बरदस्त किताब, जब ये बिस्मिल्लाह से शुरू की गई तो कितने मोती निकले इसके अंदर, कितने हीरे जवाहरात निकले, शैतान को मारने के कितने रास्ते हमारे सामने अल्लाह ताला ने खोल खोल कर रख दिए, हमारे जितने भी दुश्मन हो सकते हैं उन पर किस तरह हम काबू कर सकते हैं, ये सब जवाहरात खोल कर रख दिए। कुरान करीम हमारे दिल को सुकून पहुंचाने वाली चीज़ है, हमारे दिलों में जितनी भी गंदगी है उन गंदगी को ख़त्म करने वाली चीज़ है और इस चीज़ की शुरुआत बिस्मिल्लाह से की गई है। तो जब हम बिस्मिल्लाह से कुरान करीम की शुरुआत करते हैं तो इसके फ़ायदे अनमोल है। खाना खाने बैठे हैं तो आप बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए, पानी पी रहे हैं तो बिस्मिल्लाह पीजिए। अच्छा, बिस्मिल्लाह पढ़ने की फजीलत और बरकत क्या है मालूम क्या? जिस वक्त हम पानी पीते हैं, प्यास लगी है, हमने जार मंगवाया है, उस जार में से हमने एक गिलास भरकर पानी लिया और पी लिया, कुछ एहसास नहीं हुआ, लेकिन अगर हम बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे तो हम पानी की तह तक पहुँचेंगे। दरअसल ये जो पानी हुआ करता है ये होता है समंदर का पानी, समंदर का जो पानी है ये समंदर के पानी से हम लोग आज का पानी पी रहे हैं। इसका निज़ाम अल्लाह ताला ने कैसे बिठाया है अगर हम गौर करेंगे, थोड़ी सी गौर करेंगे, जो समंदर के अंदर पानी था पीने के लायक है ही नहीं, फिर अल्लाह ने क्या किया, एक निज़ाम के तहत उस पूरे समंदर को झाग बनाया, यानी उसके जो ऊपर वाला हिस्सा होता है उसको झाग के अंदर उड़ाकर वो लाखों करोड़ों मील आसमान तक लेकर गया। वहाँ पर अल्लाह ताला ने उसको रखा, फिर वहाँ से बारिश बरसाई, बारिश बरसाने का निज़ाम। अच्छा, बारिश बरसाने का निज़ाम भी अल्लाह ताला ने इस तरह किया, बारिश को बरसाने के बाद ऐसे इलाकों के अंदर उसका स्टोरेज करवाया जहाँ पर ठंड हुआ करती है, जो कश्मीर के इलाके हैं और भी जो लद्दाख वगैरह जो ऐसे इलाके हैं वहाँ पर स्टोरेज करवा, पर बर्फ़ के बड़े बड़े तौदे बने हुए हैं, वो साल भर यूं ही पड़े रहते हैं, कितनी भी तपिश रहे, कितनी भी सर्दी रहे, यूं पड़े रहते हैं। वो उसका नीचे से कुछ हिस्सा अल्लाह ताला अपने कुदरत से उसको मुलायम करते रहते हैं, वो ज़मीन के अंदर जज्ब हुआ करता है, फिर ज़मीन के सौतों के अंदर चला जाता है। फिर हम एक छोटा सा काम कर लेते हैं, अल्लाह ने बड़ी कुदरत अपनी दिखा दी, अब कोपरगाँव के अंदर कभी भी बारिश होती नहीं है लेकिन हमको पानी हासिल करना है, हमने बोरिंग करवाई, हमने कुआं खुदवाया, वहाँ पर अल्लाह ताला ने वहाँ पर जहाँ पानी स्टोरेज कर रखा है कश्मीर में या जहाँ पर भी हो सकते हैं वहाँ से ज़मीन में जज्ब करवाते हुए हमारे यहाँ पर सोते निकलवाए। तो अल्लाह ताला ने इतनी ज़्यादा मशक्क़त और तकलीफ़ से लोगों को बचाने के लिए एक बड़ा निज़ाम कायम किया, उस निज़ाम के तहत अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ पर सर्दी की थिटड़ती हुई रात में भी गर्म पानी पी लिया। तो यहाँ पर अगर हम बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे तो बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद जो असरार और रुमूज होते हैं वो रुमूज खुलेंगे, फिर उसके बाद क्या होगा, हम फिरौन नहीं बनेंगे, नमरूद नहीं बनेंगे। फिरौन फिरौन क्यों बना, नमरूद नमरूद क्यों बना, उन्होंने अना रब्बुकुमुल आला का दावा क्यों किया, कि वो अल्लाह को बड़ा मानते ही नहीं थे। जिस वक्त हम बिस्मिल्लाह कहेंगे तो हम अपने आप को बंदा समझने लगेंगे, हम अपने आप को जलील समझने लगेंगे, उस वक्त हमारे दिल के अंदर ईमान की कैफियत बढ़ती रहेगी। साहबा किराम ने फरमाया कि ईमान कम ज़्यादा होता रहता है, तो जो कम ज़्यादा होता रहता है ना, तो अगर आपकी हमेशा आदत है बिस्मिल्लाह पढ़ने की तो आपका ईमान बढ़ता ही बढ़ता चला जाएगा। अगर आप खा रहे हो तो बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए, आप सो रहे हो तो बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए, अगर आप कोई भी नए काम करना चाहते हैं तो बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए। किसी भी काम करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने की वजह से दो फायदे होंगे, पहला फ़ायदा तो ये होगा कि आपका काम दुम बुरीदा नहीं होगा, उसके अंदर अल्लाह ताला बरकत डाल देंगे। लोगों ने तजर्बात किए हैं इसके, बिस्मिल्लाह के फवायद उन्होंने महसूस किए हैं। दूसरा फ़ायदा यह होगा कि आप फिरौन नहीं बनेंगे, फिरौन बनने के बाद क्या होगा, हम शैतान के भाई हो जाएंगे। और हम कुरान करीम के अंदर अल्लाह सिर्फ ये कहते हैं कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, इंसानों को जिन्नात को मैंने अपने सिर्फ इबादत के लिए पैदा किया है, अपने साथ खड़े होने के लिए पैदा नहीं किया, हमें अल्लाह के साथ खड़ा नहीं होना। अगर हम अल्लाह के साथ खड़े हो जाते हैं तो फिर कौन हारेगा भाई,
हम तो जाहिर बात है हारने ही वाले हैं। फिरौन वो खुद हार गया, शद्दाद हार गया, नमरूद हार गया, दुनिया के बड़े से बड़े जल्लाद हार गए जो अल्लाह ताला के साथ खड़े होने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। तो हम कौन सी खेत की मूली है? हम अल्लाह के साथ खड़े नहीं हो सकते। इसलिए अबदियत का इजहार करने के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की पाबंदी आपको करनी इंतहाई ज़रूरी है। अल्लाह तबारक ताला हम तमाम को अमल सालिह की तौफीक बख्शे। سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.